एडिट करके तूने इमेज मेरा मीम बना दिया, मेहनत करके तेरे भाई ने पूरा ड्रीम बना दिया। अब पिक्चर या सड़कों पे सीन बना दिया, अब खुद का टाइम लाया मैंने सबसे बड़ा गाना दिया। शिक्षक से पहले थग्स देखा, टिफिन बॉक्स से पहले मैंने ड्रग्स देखा। 29 साल का मैं पर लगता मैंने सब देखा, रिश्तों में प्यार से ज्यादा शक देखा, और शोहरत के लिए ज्यादा मेहनत और थोड़ा लक देखा। सकल रखता टाइट और मैं सकल जितना फक देता, नशा अपन करते इसलिए नशे में ना रख देता। ना जिंदगी तमाशा है, 269 को भी आता है अपना मिशनरी शॉट, और सब कुछ सामने से जाता है। अब बैंक मेरे घर का और खुद का मेरा खाता है, लाइसेंस पे एल्बम क्योंकि मैथ्स मुझे आता है। डॉलर जब इन्वॉल्व तब सेंस समझ आता है, जब बिल्स और पैशन दोनों साथ में नहीं जाता है। जो पैशन ना दे पैसे वो पैशन